पूजा जी आपके लिए बहुत प्यारा शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा ना। बहुत ही प्यार से बनाया है, सिर्फ आपके लिए जी। दिल है दिल में कुछ छुपाते हो तो मेरे प्यारे जान, कि दिल है दिल में कुछ छुपाते हो तो, यादें में अक्सर मेरा चैन चुराती हो तो, मेरा चैन चुराती हो तो। न जाने कहाँ से ये जादू सीख रखा है मेरी जान, कि न जाने कहाँ से ये जादू सीख रखा है। सोते वक्त सपनों में आकर बहुत तड़पाते हो तो, बहुत तड़पाते हो तो। अल्लाह हाफ़िज़।